हेलो एवरीवन स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम जानेंगे न्यूमेरिकल्स ऑफ द चैप्टर सॉलिड स्टेट। लेकिन इससे पहले जो हमारा पार्ट थोड़ा बचा है, दैट इज नथिंग बट द मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज ऑफ द सॉलिड्स, ये पहले हम लोग देख लेते हैं। यू नो द मैग्नेटिक प्रॉपर्टी ऑफ द सॉलिड्स, दे कैन बी एक्सप्लेन बाय द क्लासिकल पिक्चर ऑफ इलेक्ट्रॉन। इफ यू सी हियर, अगर ये है न्यूक्लियस, they knew that the electron, it revolves around the nucleus in the circular path. Okay, this electron also rotates around itself, it also rotates about its own axis. The rotation of this electron about its own axis is called as the spinning. This electron, it behaves just like a tiny magnet, because the spinning action of this electron, the rotation of this electron about its own axis, it induces the magnetic field, okay, or you can say magnetic properties. तो इसीलिए किसी भी ऑर्बिटल में अगर इलेक्ट्रॉन होता है एक ही, तो इसका स्पिन होगा अपवर्ड स्पिन। यू नो दैट रोटेशन ऑफ द इलेक्ट्रॉन अबाउट द ओन एक्सिस इट इज ऑफ टू टाइप्स। If it is clockwise, then we have to show, there is a spin quantum number s is there. Agar iska spin hota hai clockwise, then we have to use here +1/2 or by the upward arrow. Lekin agar electron jo hai, iska rotation hota hai anti-clockwise, then we have to write here -1/2 or by the downward spin. As I told you, if an orbital contains one unpaired electron, that means it is having the upward spin, it's unbalanced spin. At that time, such a kind of electron, it is showing the magnetic behavior. लेकिन अगर ये इलेक्ट्रॉन जो है ये होता है, मतलब if an orbital contains two electrons, then the spins, they will get neutralized and the magnetic moments, they get cancelled. That's why, you know that अगर इलेक्ट्रॉन होते हैं unpaired, more the number of unpaired electrons means more magnetic properties. On this basis, the solids, they are classified into three types on the basis of magnetic property. These three types are nothing but diamagnetic substances, second one is paramagnetic, and the third one is ferromagnetic. Okay, you know that the substances with all the electrons paired, as I told you, अगर किसी भी substance में सभी के सभी electrons कैसे हैं paired हैं, if all the electrons are paired, you know by the Hund's rule we have to fill electrons like this, पहले सभी में एक एक electron आ जाएगा, you know that Hund's rule क्या होता है, in the previous year also you have studied, तो ये होता है, you know pairing of electron, now all these electrons are paired, the substances with all the electrons paired are weakly repelled by the magnetic field. Now this is a very important word, weakly repelled by the magnetic field. In these substances, pairing of electron balances the spin and cancels the magnetic moment. As I told you, जो होगा पहले इलेक्ट्रॉन का स्पिन, इसको ये इलेक्ट्रॉन जो है दूसरा कैंसिल करेगा. In this way, all electrons are paired. That's why the spins, they get neutralized and magnetic moments get cancelled. Such a kind of a substances, they are called as a diamagnetic substances. For example, N2, F2, NaCl, H2O, benzene, all these are the examples of the diamagnetic substances. Remember, such a kind of a substances, they get weakly attracted in the magnetic field. दूसरा यहाँ पे जो होता है, ये होता है paramagnetic substance. You know that if the substance contain unpaired electrons, maybe 1, maybe equal to 2, whatever, 3, the substances with unpaired electrons, they are weakly attracted by the magnetic field. You know that as the spins, they are not get neutralized. तो यहाँ पे होता है unbalanced spin. ऐसी वजह से ये दोनों इलेक्ट्रॉन जो है, for example यहाँ के लिए, तो क्या करेंगे, they will behave like a tiny magnetic particles. That's why such a kind of a substances, they get weakly attracted in the magnetic field. They are known as a para
magnetic substances. For example, oxygen, Cu2+, Fe3+, Cr3+. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पे बात करते हैं Fe की, Fe का एटॉमिक नंबर है 26. यू नो दैट आर्गन यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, बाद में हम यहाँ पे लिखेंगे 3D6 एंड 4S2. तो अगर हम यहाँ पे लिखते हैं 3D6, तो यहाँ पे देखिए ये हो गए D के इलेक्ट्रॉन्स, मतलब ऑर्बिटल्स. उसके लिए फिर हम लोग लिखते हैं 3D6 और यहाँ पे है 4S2. 1, 2, 3, 4, 5 and 6 इज हियर, और यहाँ पे है 4S2 में आएंगे तो. लेकिन जब भी यहाँ पे फॉर्म करेगा Fe3+, एट दैट टाइम व्हाट विल हैपन हियर, देखिए इलेक्ट्रॉन्स तो यहाँ से निकल जाएंगे. कितने जाएंगे यहाँ से इलेक्ट्रॉन? 3 जाएंगे. फिर यहाँ पे 23 ही होगा. ठीक है, तो इसके लिए क्या होगा, ये जो D है इसमें से देखिए ये दो इलेक्ट्रॉन जो है 4s में से निकल जाएंगे, ये दो जाएंगे और यहाँ का एक जाएगा. इस तरीके से आपको मिलेंगे 5 अनपेड इलेक्ट्रॉन्स. नाउ सी, देयर इज द प्रेजेंस ऑफ 5 अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हियर इन द केस ऑफ Fe3+. सच अ काइंड ऑफ अ सब्सटेंसेस दे आर कॉल्ड एज अ पैरा मैग्नेटिक सब्सटेंसेस. ठीक है, तो दी सब्सटेंसेस एग्जिबिट मैग्नेटिज्म इन प्रेजेंस ऑफ एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड ओनली. जब भी इनके आसपास मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई किया जाएगा तभी तो ये जो सब्सटेंसेस है दे कैन शो हियर द मैग्नेटिक बिहेवियर. दिस मस्ट बी रिमेंबर, दे लॉस मैग्नेटिज्म व्हेन द मैग्नेटिक फील्ड इज रिमूव्ड. अगर इनके आसपास वाला जो भी होता है मैग्नेटिक फील्ड ये निकाल दिया जाए तो ये क्या होंगे, दे विल नॉट शो द मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज. ओके, नाउ द थर्ड टाइप इज हियर, दे आर नथिंग बट फेरो मैग्नेटिक सब्सटेंसेस. द सब्सटेंसेस कंटेनिंग लार्ज नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, आर अट्रैक्टेड स्ट्रांगली बाय द मैग्नेटिक फील्ड. ऐसे जो सब्सटेंसेस है यू नो दैट दे कंटेन लार्ज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन विच आर अनपेड. So there are more tiny electrons, that's why they will generate the magnetic field, or I will say they will induce the magnetic field. That's why such a kind of a substances they are called as a ferromagnetic substances, like iron, cobalt, nickel, gadolinium, then CrO2. These are the examples of the ferromagnetic substances. They can be permanently magnetized. ये ऐसे होते हैं substance की इनका हम लोग इनसे मतलब हम लोग क्या बना सकते हैं, वी कैन प्रिपेयर हियर परमानेंट मैग्नेट्स आल्सो फ्रॉम देम. सो दीज आर द नथिंग बट रिगार्डिंग द प्रॉपर्टीज ऑफ द सॉलिड्स. आई विल से हियर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज. इन दिस वे सब्सटेंसेस कैन बी क्लासिफाइड. आपको यहाँ पे ध्यान रखना है ये अंडरलाइन किए हुए पॉइंट्स, साथ ही साथ इनके एग्जाम्पल्स, इनके जो एग्जाम्पल्स है ये आपको याद रखने होंगे. ओके, सच अ काइंड ऑफ क्वेश्चंस आर frequently asked in the exams, in the MCQs. Okay, आपने देखा होगा in the last year, you know, last year also, oxygen molecule is showing paramagnetic behavior. It can be explained on the basis of MOT. तो you know that because there is a presence of unpaired electrons. ठीक है, so इस तरीके से हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं. Please note down all these things. Now we have to see the numericals part also. Students, before to start the numericals, these are the some important formulae that I have summarized and written on the board for your convenience purpose. देखिए यहाँ पे जो पहला formula हमें दिया है ये है the formula of packing efficiency. It is equal to, you know, that volume occupied by particles, we can say here atoms, in unit cell divided by volume, total volume of unit cell जो भी यहाँ पे होगा तो ये आएगा डिवाइड बाय इनटू 100. ये फॉर्मूला है टू कैलकुलेट द पैकिंग इफिशियंसी. यू नो दैट वी हैव डन इट फॉर द सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, फॉर द BCC, फॉर द FCC आल्सो. तो यही हमारे सिलेबस में है, आपको पता है कैसे निकालना होता है. यू नो देन दिस सेकेंड इज नथिंग बट अ टेबल, सेकेंड फॉर्मूला जहाँ पे मैंने मतलब एक यहाँ पे टेबल लिखा है और यहाँ पे है पहले कॉलम में यूनिट सेल लिखा है मैंने. इन द
सेकेंड कॉलम आई हैव रिटन हियर रिलेशनशिप बिटवीन ए एंड आर. ए यहाँ पे जो है ए इज नथिंग बट द एज लेंथ. क्या है यहाँ पे ए? ए इज नथिंग बट द एज लेंथ. आर इज नथिंग बट द रेडियस ऑफ द स्फीयर और वी कैन से रेडियस ऑफ द एटम. ठीक है, वॉल्यूम ऑफ वन पार्टिकल यहां पे लिखा है मैंने नेक्स्ट कॉलम में और लास्ट में मैंने लिखा है टोटल वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय द पार्टिकल्स इन द यूनिट सेल. आपको पता है जब हमने यहां पे कैलकुलेट किया था पैकिंग एफिशिएंसी इन तीनों के लिए, तभी मैंने आपको बताया था कि दीज आर अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले. जैसे कि आप यहां पे देख सकते हो कि आर क्या दिया है, आर इज इक्वल टू यस ए बाय टू. तो A is equal to twice or obviously you can write also. Then the next formula is for BCC. Oh, yahan pe kya likha hai? R is equal to root 3 by 4 A. Okay. Hume jo likhe the formula that we have written in terms of A. Toh pehle humne A ke liye likha tha, lekin yahan pe aapko R ke liye aap log likh sakte ho. Theek hai na? You know that I also told you for FCC that A is equal to 2 root 2 R. तो ये आपको इस तरीके से मिल जाएगा. ठीक है, सो इट्स नथिंग बट आर इज इक्वल टू रूट टू अपॉन फोर इंटू ए. तो ये है रेडियस, रेडियस हमने यहाँ पे निकाला है. दूसरा आई मीन यहाँ पे जो थर्ड कॉलम यहाँ पे लिखा है मैंने वॉल्यूम ऑफ वन पार्टिकल. अगर आपको पता है व्हाट इज द फॉर्मूला टू कैलकुलेट द वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर, देन यू नो दैट द वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर वी कैन कैलकुलेट बाय द फॉर्मूला वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर is equal to 4 by 3 pi r cube. तो अगर आपने यहाँ पे ये जो r है, r की जगह पे आपने value put किया a by 2, तो आपको जो value मिलेगा volume of one particle, आपको यहाँ पे इस केस के लिए मिलेगा pi into a cube upon 6. ठीक है, देखिए अगर in case you know in case of a BCC आपने ये r की जगह पे value put किया कौन सा root 3 by 4 a और इस पूरे ब्रैकेट का क्यूब कराया, तो आपको यहां पे वॉल्यूम ऑफ वन पार्टिकल मिलेगा रूट थ्री पाई ए क्यूब अपॉन 16. ठीक है, इन द सेम मैनर फॉर एफसीसी अगर यहां पे हम आर का वैल्यू पुट करते हैं रूट टू अपॉन 4 ए और इसका क्यूब कराते हैं, तो आपको मिलेगा वॉल्यूम ऑफ वन पार्टिकल दैट इज इक्वल टू पाई ए क्यूब डिवाइडेड बाय 12 रूट टू. ठीक है, तो इसमें अगर आपने ये भी याद रखा तो अपने आप आपको समझ में आएगा वॉल्यूम ऑफ द स्फीयर ये फॉर्मूला यूज करके अगर आप यहां पे आर का वैल्यू पुट करते हो तो आपको ये वैल्यू मिल जाएंगे. यू कैन चेक इट आल्सो. ठीक है, अभी जो है लास्ट कॉलम में दिया हुआ ये है टोटल वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय द पार्टिकल्स इन यूनिट सेल. देखिए आपको पता है कि इन केस ऑफ अ सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल द नंबर ऑफ एटम्स और द नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर यूनिट सेल, जिसके लिए मैंने बोला था आपको कि हम लोग जेड ये भी सिंबल यूज किया करते थे पहले टेक्स्ट बुक में, अभी इसके लिए फिलहाल एन या सिंबल दिया है स्मॉल एन. बट एन जो है इट आल्सो यूज फॉर नंबर ऑफ मोल्स. यू कैन आल्सो रिमेंबर इन टर्म्स ऑफ अ जेड आल्सो, कोई फर्क नहीं पड़ता है. समझ में आना चाहिए आप लोगों की यू नो कि नंबर क्या होता है. ये दिस जेड इज नथिंग बट इक्वल टू नंबर ऑफ एटम्स पर यूनिट सेल, जो कि सिंपल के लिए होता है वन. तो देखिए ये जो वैल्यू यहाँ पे लिखा है वॉल्यूम ऑफ वन पार्टिकल, एक पार्टिकल का वॉल्यूम है पाई ए क्यूब अपॉन 6. अगर इसको हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं वन से तो आपको यही वैल्यू मिलेगा. Isn't it? आपको पता है इन केस ऑफ बीसीसी, फॉर बीसीसी द वैल्यू ऑफ जेड इज इक्वल टू 2 एंड फॉर You know that for FCC the value of Z is equal to 4. यहाँ पे होता है Z is equal to 1. Remember, I am telling you again, as per the new textbook, the symbol here is given as n, small n. ठीक है ना? तो देखिए ये value को अगर हमने 1 से multiply किया तो आपको मिलेगा ये formula pi a cube upon 6. For BCC root 3 pi a cube upon 16 is the वॉल्यूम ऑफ वन पार्टिकल. लेकिन आपको पता है कि बीसीसी के हर एक यूनिट सेल में नंबर ऑफ एटम्स होते हैं 2, इसलिए हम इस वैल्यू को अगर 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा. यस, कैन यू चेक इट. अगर आपने यहाँ पे देखा तो ये 2 और ये आ जाएगा यहाँ पे 8. सो इन दिस वे यू विल गेट दिस फॉर्मूला आल्सो. ओके, इन द सेम मैनर
For FCC, you know that number of particles or number of atoms per unit cell is equal to 4. अगर हमने इस volume of one particle को 4 से multiply किया, तो देखिए यहाँ पे क्या आएगा? Just try it. 4 यहाँ पे आएगा. 4 ones are 4 and 4 threes are 12. Then you will get this formula also. It's a very simple. यहाँ पे जो values आपको दिए हैं textbook में, ये सब value आपको याद रखना. अगर होता है मुश्किल, so this is the simplest way. In this manner, you can remember this whole table very easily. Understand? तो ये है, ये important table हमारे लिए, ठीक है? Now, इसके अलावा, अभी ये तो पता है, ये होता है regarding the unit cell and these are nothing but the different formula that are based on the packing efficiency. आपको याद होगा कि density के लिए हमने जो formula derive किया था, तो वो ये है. Density is equal to number of particles in unit cell. जिसके लिए हमने यहाँ पे Z ये symbol use किया है. तो देखिए यहाँ पे L लिखा है मैंने. तो आपका confusion नहीं होना चाहिए. That's why मैं आपको बार-बार बोल रहा हूँ. ये Z और N एक ही है. But remember this thing. N is nothing but here number of particles in unit cell. नीचे दिया है volume of unit cell. Into m is nothing but the molar mass upon Avogadro number. तो n is nothing but the number of unit cells. अगर हम बात करते हैं simple की, तो एक आएगा for BCC, दो आएगा for FCC, यहाँ पे क्या आएगा, वो चार आएगा. A cube, पता है आपको कि A is suppose the edge length, then volume of the cubic unit cell will be equal to A cube. m यहाँ पे क्या है, molar mass जो आपको दिया जाएगा या फिर आपको निकालने को वहाँ पे बोल सकते हैं. अगर आपको m निकालना है तो आपको रो, यू नो डेंसिटी देंगे, n देंगे, a क्यूब, एंड यू नो दैट अवोगाड्रो नंबर क्या होता है, 6.022 इनटू 10 रेस टू होता है 23, ठीक है? तो ये है फॉर्मूला ऑफ डेंसिटी. देन द नेक्स्ट फॉर्मूला इज नंबर ऑफ पार्टिकल्स इन x ग्राम ऑफ मेटालिक क्रिस्टल. फॉर दिस द फॉर्मूला इज x इनटू n. ऑब्वियसली यहां पे जो n है, ये है नंबर ऑफ पार्टिकल्स इन यूनिट सेल, नॉट अ यू नो. तो ये नंबर ऑफ मोल्स नहीं है, यहाँ पे क्या होना चाहिए, नंबर ऑफ पार्टिकल्स इन यूनिट सेल डिवाइडेड बाय यस रो इनटू ए क्यूब. रो इज नथिंग बट द डेंसिटी एंड ए क्यूब यहाँ पे क्या आएगा, वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल. देन द नंबर ऑफ यूनिट सेल्स इन एक्स ग्राम ऑफ अ मेटेलिक क्रिस्टल. जो भी आपको मेटेलिक क्रिस्टल का दिया होगा मास इन ग्राम्स, दैट इज एक्स डिवाइडेड बाय रो अपॉन ए क्यूब. And the next formula is number of unit cells in volume of a volume V of a metal. जो भी volume आपको दिया जाएगा numerical में, बस आपको उसको a cube से divide करना है. लेकिन divide करते समय आपको ध्यान रखना है कि हमारे जो units है वो properly arrange किए कि नहीं, ठीक है ने? Let's see now some numericals so that you can understand these formulas more better. All these formulas you have to learn, only these formulas are there in the whole chapter. ठीक है, इसके अलावा आपको पता होगा इफ n इज द नंबर ऑफ एटम्स इन क्लोजली पैकिंग, देन यस n इज आल्सो इक्वल टू नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रोइड्स एंड ट्वाइस n इज इक्वल टू नंबर ऑफ टेट्राहेड्रोइड्स. ये भी फॉर्मूला आपको बताया था मैंने. तो बस यही आपको याद रखने के फॉर्मूले. नोट डाउन दिस फॉर्मूला प्रॉपरली इन योर नोटबुक. लेट्स सी सम ऑफ द न्यूमेरिकल्स फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक. Let's see the problem from the exercise of your textbook. Question number 3, problem number 8. Cesium chloride crystallizes in cubic unit cell with Cl- at the corners and Cs plus cation, you know, it is at the center of a cube. How many cesium chloride molecules are there in the unit cell? चलिए देखिए, हमें यहां पे दिया है एक यूनिट सेल. उस यूनिट सेल के हर एक कॉर्नर में क्या है, यू नो दैट Cl- आयंस आर प्रेजेंट. तो यहां पे है Cl- आयन, यू नो दैट. बट रिमेंबर इट्स अ यूनिट सेल, ठीक है?
CS plus iron is at the center, जो कि मतलब यहां पे प्रेजेंट है. आई विल से हियर इट इज प्रेजेंट एट द बॉडी सेंटर. आपको पूछा है हाउ मेनी CsCl सीजियम क्लोराइड मॉलिक्यूल्स आर देयर इन अ यूनिट सेल. सो आई राइट हियर, यस, Cl माइनस आयंस आर प्रेजेंट एट द कॉर्नर्स. कितने कॉर्नर्स है यहां पे? एट कॉर्नर्स. ओके, देयरफॉर कंट्रीब्यूशन ऑफ Cl माइनस आयन टूवर्ड्स यूनिट सेल क्या आएगा? मैंने बताया है आपको जितने भी एटम्स प्रेजेंट होंगे कॉर्नर पे, इन सभी एटम का कंट्रीब्यूशन क्या होना चाहिए? इट इज इक्वल टू 1/8. यह है इनका कंट्रीब्यूशन. ठीक है, ऐसे कितने हैं यहां पे एटम्स? कंट्रीब्यूशन ऑफ द Cl माइनस आयन टूवर्ड्स यूनिट सेल इज इक्वल टू 1/8, हमने यहां पे लिखा. ओके, एंड देर आर टोटली एट आयन्स आर प्रेजेंट. एट बिकॉज यहां पे है 8 कॉर्नर्स, तो दैट्स व्हाई नंबर ऑफ Cl माइनस आयन्स क्या होगा? 1/8. ये है इनका कंट्रीब्यूशन इनटू कितने आयन्स यहां प्रेजेंट है? 8. तो ये 8 × 8 क्या हो जाएगा? इट विल बी इक्वल टू 1. चलिए, हमें तो यहां पता चल गया कि देयर इज द प्रेजेंस ऑफ 1 Cl माइनस आयन, क्योंकि 8 कॉर्नर से और हर एक कॉर्नर का जो एटम होता है इसका होता है कंट्रीब्यूशन 1/8. ओके, आई टोल्ड यू. अभी जो एटम जो यहां पे प्रेजेंट है सेंटर में, वो है सीजियम प्लस का कैटायन. जो होगा बॉडी के सेंटर में वो किसी भी दूसरे यूनिट सेल का पार्ट नहीं होगा. दैट्स व्हाई आई विल राइट हियर CS प्लस आयन इज प्रेजेंट एट द सेंटर. ओके, देयरफॉर इट्स कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स यूनिट सेल इज इक्वल टू 1. कैसे? इसका जो यहां पे होगा कंट्रीब्यूशन, ये क्या होना चाहिए? इक्वल टू 1. द रीजन इज दैट क्योंकि ये किसी भी यूनिट सेल का पार्ट नहीं है, बस और बस इस क्रिस्टल का यहां पे पार्ट होगा CS प्लस आयन का. सो आई विल राइट हियर CS प्लस, तो इस तरीके से यहां पे हो गया प्रेजेंट 1 और 1 है Cl माइनस. सो नंबर ऑफ CS प्लस कैटायन इज इक्वल टू 1 एंड नंबर ऑफ Cl माइनस एनायन, ये हमने निकाला, ये भी है 1. हेंस द फॉर्मूला ऑफ CsCl, ओनली वन मॉलिक्यूल इज प्रेजेंट. सो आपको यहां पर लिखना पड़ेगा ओनली वन मॉलिक्यूल ऑफ CsCl इज प्रेजेंट. ओके, देयरफॉर ओनली वन मॉलिक्यूल ऑफ CsCl इज प्रेजेंट. ओके, इन वन यूनिट सेल. लेट मी चेक व्हाई देयर इज द साउंड ऑफ द मोबाइल. ओके, नो प्रॉब्लम. कॉपर क्रिस्टलाइजेस, देखिए अभी इसका इसी एक्सरसाइज का ऑब्वियसली हम लोग सॉल्व करें एक्सरसाइज. तो यहां पे क्वेश्चन नंबर जो 3 है इसका है 9th वाला एग्जांपल. कॉपर क्रिस्टलाइजेस इन FCC यूनिट सेल विद एज लेंथ ऑफ 495 पिकोमीटर, व्हाट इज द रेडियस ऑफ कॉपर एटम, ये पूछा है हमें. ठीक है, यहां पे जो दिया है कॉपर, हमें ये दिया है FCC टाइप ऑफ यूनिट सेल में. फॉर FCC टाइप ऑफ यूनिट सेल, यू नो दैट FCC यूनिट सेल नंबर ऑफ एटम्स पर यूनिट, ये नहीं चाहिए ना हमें, हमें क्या निकालना है? वी वांट रेडियस. ओके सॉरी, तो हमें क्या निकालना है यहां पे? रेडियस.
itself, we can write the formula, you know, that A is equal to 2 root 2 R. ठीक है, ये formula हम यहाँ पे use कर सकते हैं. आपको क्या दिया है, आपको दिया है एज लेन, यहाँ पे दिया है आपको A का वैल्यू. A का वैल्यू है 495 पिकोमीटर. इसे हम लोग रहने देंगे पिकोमीटर में ही. सो 495 यहाँ पे वैल्यू आ गया है 2. रूट 2 का वैल्यू क्या होता है 1.41 इंटू आर. ठीक है, 495 यहाँ पे 2 वन 2, 2 4 8, 2 2 वन 2 अगेन यहाँ पे आएगा आर. देर फोर आर इज इक्वल टू 495 डिवाइड बाय 2.82. बेहतर होगा कि हम लोग यहाँ पे लॉग टेबल यूज करेंगे, इससे हमें आसानी होगी, है ना. सो लॉग किसका भी चाहिए ना हमको, जब भी होता है डिवाइड तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ता है, माइनस वाइल टेकिंग द लॉग. नाउ व्हाट इज कैरेक्टरिस्टिक हियर, यहाँ पे आएगा 2, आपको देखने का है 49 का 5 में. ये है मेरे पास लॉग बुक, 49 का 5 में हमें देखना पड़ेगा ना यहाँ पे. सो 49 का अगर 5 में आपने देखा तो आंसर आता है 6946. 6946 माइनस 0.28 का आप देखोगे 2 में, 28 का आप देखोगे 2 में क्या आता है, 4502. 6 माइनस 2 इज इक्वल टू 4. 4 माइनस 0 इज 4. 9 माइनस 5 इज 4. 6 माइनस 4 इज इक्वल टू 2 एंड 2 माइनस 0 इज इक्वल टू 2. ये आ रहा है, इसका मुझे लेना पड़ेगा एंटीलॉग. 0.24 का 4 में देखना पड़ेगा मुझे एंटीलॉग. 0.24 का 4 में क्या आता है देखते हैं, ये आ रहा है 1675 और 4 का डिफरेंस जो है वो आ रहा है 2. 1677 आ रहा है मेरा वैल्यू, 1677. मुझे अभी यहाँ पे पॉइंट देना पड़ेगा. सो 2 इज कैरेक्टरिस्टिक, सो वी राइट हियर 1.677 इंटू 10 रेज टू 2 या फिर सीधा 167.7 पिकोमीटर. ये हमारा वैल्यू आएगा रेडियस का. दिस इज द आंसर. प्लीज नोट डाउन दिस प्रॉब्लम इन योर नोटबुक. नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट प्रॉब्लम, बट बिफोर दैट लेट मी टेल यू हियर इन द लास्ट प्रॉब्लम वी हैव टू सी द एंटीलॉग ऑफ 2.244. तो यहां पे आपको देखना है एंटीलॉग ऑफ 0.24 इंटू 4 एंड डिफरेंस ऐड करना होगा 4 का. सो 0.24 का यहाँ पे जो 4 में आएगा वैल्यू ये आ रहा है 1754 और जो मेन डिफरेंस यहाँ पे है 4 का वो भी है, यू नो इट इज इक्वल टू 2. सो 1754 प्लस 2 इज 175, यस 6. एंड इफ यू सी द हियर कैरेक्टरिस्टिक इज इक्वल टू 2 हियर. सो 1.756 इंटू 10 रेज टू 2 यहाँ पे आएगा या फिर इसे हम लोग 175.6 भी यहाँ पे लिख सकते हैं. यूनिट इज नथिंग बट अ पिकोमीटर. सो सॉरी फॉर दिस मिस्टेक. तो आप लोग ये जो है करेक्शन कर लेना. नोट डाउन दिस वन, नोटेड. नाउ सी स्टूडेंट्स द नेक्स्ट प्रॉब्लम गिवन हियर इज नथिंग बट द डेंसिटी ऑफ इरिडियम. एक सेकेंड. द डेंसिटी ऑफ इरिडियम इज 22.4 ग्राम्स पर सेंटीमीटर क्यूब. ये है प्रॉब्लम नंबर 4 आपके टेक्स्ट बुक के एक्सरसाइज का, ओके, फ्रॉम द चैप्टर नंबर 1. सो ये दिया है आपको डेंसिटी, इट इज इक्वल टू 22.4 ग्राम्स पर सेंटीमीटर क्यूब. द यूनिट सेल ऑफ इरिडियम इज एफसीसी. सो हमको यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पे जो यूनिट सेल है वो है एफसीसी. इसका मतलब नंबर ऑफ एटम्स पर यूनिट सेल.
यहां पे क्या होंगे, इट्स वैल्यू इज इक्वल टू 4. कैलकुलेट द रेडियस ऑफ इरिडियम एटम, आपको निकालना है इसका रेडियस, आर इज इक्वल टू क्वेश्चन मार्क. लेकिन अगर आपको रेडियस फाइंड करना है तो इसके लिए आपको एज लेन को भी फाइंड करना होगा, सो ए इज ऑल्सो इक्वल टू क्वेश्चन मार्क. ठीक है, मोलर मास ऑफ इरिडियम इज गिवन टू यू, सो एम इज इक्वल टू 192.2 ग्राम्स पर मोल, ये है इसका मोलर मास. ओके, नाउ लेट्स सी हियर, हमें जो निकालना है ये है रेडियस. सो द फॉर्मूला दैट वी हैव टू यूज हियर, फॉर्मूला यस, डेंसिटी के लिए जो सिंबल हम लोग यूज करेंगे ये होता है रो इज इक्वल टू मास, आई मीन इट्स अ मोलर मास, आई एम सॉरी, इनटू एन. एन यहां पे क्या होगा, नंबर ऑफ एटम्स पर यूनिट सेल, डिवाइडेड बाय ए क्यूब इनटू अवोगाड्रोस नंबर. दिस इज द फॉर्मूला वी हैव टू यूज. आपको यहां पे पहले ए क्यूब का वैल्यू फाइंड करना होगा, तो चलिए हम लोग यहाँ पे ए क्यूब के लिए वैल्यू निकालते हैं. ए क्यूब क्या आएगा यहाँ पे, यस, एम इंटू एन डिवाइडेड बाय रो इंटू एन ए, ये आएगा फॉर्मूला इसके लिए. मोलर मास का जो वैल्यू है ये आपको दिया है 192.2, एन इज अ थिंग बट द नंबर ऑफ एटम्स पर यूनिट सेल, इसका वैल्यू आएगा यहाँ पे 4. रो का जो वैल्यू यहां पे दिया है वो क्या दिया है आपको, इट्स अ 22.4 एंड अवोगाड्रो नंबर इज 6.022 × 10^23. ये है ए क्यूब के लिए वैल्यू. चलिए हम यहां पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं इसको. सो ए क्यूब इज इक्वल टू क्या करेंगे यहां पे, 4 × 2 = 8, ओके, देन अगेन 4 × 2 = 8, 4 × 9 = 36, सो 3 कैरीज, 4 × 1 = 4 + 3 = 7, सो 768.8 यहाँ पे आ रहा है वैल्यू. नीचे आएगा 22.4 × 6.022, ओके, टेन रेस्ट जो है 23, ये ऊपर जाएगा तो हो जाएगा ये 10^-23, रिमेंबर, क्योंकि नीचे अगर प्लस है तो ऊपर जाके वो क्या हो जाएगा, माइनस. इसे हम लोग अभी लॉग से ही सॉल्व करेंगे तो बढ़िया होगा. सो चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पे लॉग साइड में क्या आता है इसका लॉग. लॉग ऑफ 768.8 माइनस लॉग ऑफ 22.4 प्लस लॉग 6.022. सी नाउ हियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे नंबर ऑफ जो है डिजिट्स ये है इक्वल टू 3, इसमें से अगर हमने 1 माइनस किया तो आपको मिलेगा 2. 76 का आपको देखना है 8 में क्या आता है उसका लॉग. 76 का 8 में, यस, इट इज इक्वल टू 8854, और जो मीन डिफरेंस है 8 का वो है 5, सो 8859 ये आ रहा है मेरा वैल्यू. यहां पे कैरेक्टरिस्टिक आएगा इसका 1, आपको देखने का है 22 का 4 में, और यहां पे कोई भी मेन डिफरेंस नहीं है 22 का 4 में, यहां पे वैल्यू आ रहा है 3502 प्लस 6.022, इसका अमेरिका ऐसे कैरेक्टरिस्टिक यहां पे क्या आएगा, 0 आएगा, और इसका डेफिनेटली चेक करके देख लो आपको मिलेगा 7797. Because these are the constant values, इसके log अगर आप देखते हो बार बार तो अपने आप आपको लर्न हो जाएंगे. चलिए अभी मैं add करता हूँ दोनों को, 2.8859 minus, चलिए 7 + 2 = 9, 9 + 0 = 9, 7 + 5 = 12, 7 + 3 = 10, + 1 = 11, 1 carry, so 2.1299 आ रहा है. चलिए अभी करते हैं इनका सब्सट्रैक्शन, 9 - 9 = 0, 15 - 9 = 6, 7 - 2 = 5, है ना, फिर यहां पे क्या आएगा,
8 माइनस 1 इज इक्वल टू 7, 2 माइनस 2 इज इक्वल टू 0। देखिए यहां पे आपको देखना है इसका क्या आता है एंटीलॉग, तो आपको देखने का है एंटीलॉग ऑफ 0.75 इंटू 60। मेक श्योर आप लोग देख रहे हो एंटीलॉग, कभी कभी हम लोग हमको देखना होता है एंटीलॉग, लेकिन हम लोग देखते हैं लॉग में, ऐसा मत करना। 0.75 का आप लोग देखोगे क्या आता है 6 में, तो इसका जो वैल्यू है ये आता है 5702 आ रहा है वैल्यू। कैरेक्टरिस्टिक इज 0, सो 5.702 इंटू 10^0, इसका जो वैल्यू ये तो 1 ही होता है, इसलिए 5.702 यही मेरा आंसर यहाँ पे होना चाहिए। 5.702 इंटू 10^2 आएगा -23। दिस इज द वैल्यू फॉर ए क्यूब। ओके, चलिए फिर ए क्यूब के लिए मैं लिख सकता हूँ आगे जाके 57.02 इंटू 10^2 -24। अभी हम लोग यहाँ पे लेंगे इसका क्यूब रूट, सो ए इज इक्वल टू क्यूब रूट ऑफ 57.02 इंटू 10^2 -24। ऑब्वियसली इसका जो क्यूब रूट आएगा ये हम लोग तो लॉग से ही फाइंड करेंगे, लेकिन जो 10^2 -24 है इसका क्या आएगा वैल्यू, 10^2 -8 हो जाएगा। ठीक है, नाउ इफ यू चेक इट हियर, इसका अगर आपको देखना है क्या आता है वैल्यू, तो यू नो दैट हमें यहाँ पे यूज करना पड़ेगा लॉग का टर्म, सो 1/3 लॉग ऑफ, क्योंकि यहाँ पे क्यूबिट है, दैट्स व्हाई वी हैव टू टेक द वैल्यू हियर 1/3 लॉग ऑफ 57.02। याद रखिएगा 10^2 -8 को हम लोग रखेंगे साइड में ही। ठीक है, सो 1/3 विल बी हियर लॉग ऑफ 57.02, कैरेक्टरिस्टिक विल बी इक्वल टू 1। आपको देखने का है 57 का 0 में क्या आता है लॉग, 57 का 0 में जो आएगा लॉग वो है 7559। ठीक है, ये आ गया इसका वैल्यू, और ये है 10^2 -8, सो 3 0 0 3 5 15, यहाँ पे 2 बचेंगे तो हो जाएगा 25, 3 8 24, 1 बचा, 3 5 15, 3 3 9, ये आ रहा है वैल्यू। इसका आप लोग देखोगे एंटीलॉग क्या आता है 10^2 -8 को हम लोग रखेंगे साइड में ही। 0.58 का देखिए 5/3 में क्या आता है एंटीलॉग, 0.58 का 5 में जो वैल्यू है वो आ रहा है 3846, और मीन डिफरेंस है 3 का, ये भी है 3, सो 3849 आ रहा है वैल्यू। 3849 इज द वैल्यू कमिंग टू बी, तो ये देखिए कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पे 0 है तो आपको मिलेगा पॉइंट यहाँ पे 3.849, ये आएगा ए का वैल्यू। ऑब्वियसली दिस वैल्यू ऑफ ए इट विल कम, यस ए इसलिए इन जो दिया है ना हमें, इट विल कम इन इंटू 10^2 -8 भी यहाँ पे है, डोंट फॉरगेट, ये आएगा सेंटीमीटर में, इजंट इट। सो अगर हमें इसको लिखने का है पिकोमीटर में तो आएगा इसका वैल्यू 384.9, ये आएगा पिकोमीटर में। द रीजन इज दैट 1 पिकोमीटर इज इक्वल टू 10^2 -10 सेंटीमीटर, डोंट फॉरगेट दिस कन्वर्सन, you have to always remember. So 384.9 पिकोमीटर, ये आ गया ए का वैल्यू। अगर हमने हमें मिला है 384.9 और मीन डिफरेंस भी हमने इसमें ऐड किया है, लेट्स चेक द वैल्यू, इज इट राइट, यस बिल्कुल सही है। चलिए अभी हमें फाइंड करना है आर का वैल्यू, तो देखिए यहाँ पे बताया गया है कि ये है एफसीसी, सो फॉर एफसीसी यू नो द फॉर्मूला इज ए इज इक्वल टू 2√2r, ये चाहे फॉर्मूला यूज करो या फिर r इज इक्वल टू 0.3535 इंटू ए, ये भी फॉर्मूला आपने यूज किया तो भी चलेगा, एनी वन फॉर्मूला यू कैन यूज, नो प्रॉब्लम। ठीक है, अभी देखिए चलिए हम लोग यहाँ पे ये फॉर्मूला यूज कर लेते हैं, r हमें निकालना है,
So R is equal to, yes, 0.3535 into A. So 0.3535 into जो A का वैल्यू यहां पे है वो है 384.9, ओके, पिकोमीटर में इसे हम लोग रखेंगे. तो ये भी आपको लॉग बुक से ही सॉल्व करना होगा. और जब आप इसका लॉग लोगे, लॉग ऑफ दिस प्लस लॉग ऑफ दिस, आई थिंक योर आंसर विल कम टू बी, यस, 135.7. ये अगर आपने लॉग बुक का यूज किया तो आपको मिलेगा. चेक इट आउट, ओके. और आप इसको अप्रोक्सीमेटली 136 भी लिख सकते हो. सो इट्स अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 136 पिकोमीटर. दिस इज द वैल्यू ऑफ आर. इन दिस वे द वैल्यू ऑफ आर यू हैव टू फाइंड. ओके, अंडरस्टूड? सो नोट डाउन दिस प्रॉब्लम, आई मीन इसका सॉल्यूशन इन योर नोटबुक प्रॉपरली. Let's see now the next problem here. Problem number 5 from the exercise. Aluminium crystallizes with a cubic closed pack structure. तो ये आपको दिया है यहाँ पे CCP. Remember always, CCP is equivalent with the FCC. आपको पता होना चाहिए. Face, center, cubic structure के साथ में. So the formula which is applicable for FCC is also useful in case of a CCP. With the unit seal edge length of 353.6 picometers. So आपको दिया है यहाँ पे A का वैल्यू, ये है 353.6 picometer में, ठीक है, जिसको हमको करना पड़ेगा सेंटीमीटर में. क्योंकि see now here, what is the radius of aluminium atom? आपको पूछा है R का वैल्यू क्या है. Radius is a very small, that's why we will find in a picometer obviously. Okay. How many unit cells are there in 1 centimeter cube of aluminium? So, ये है, निकलना है आपको number of unit cells in V. Or you can write here, 1 centimeter cube volume of metallic क्रिस्टल, ये आपको यहाँ पे फाइंड करना है, ठीक है. देखिए, पिकोमीटर को हम लोग करेंगे इन द सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ पे जो वॉल्यूम दिया है वो है सेंटीमीटर क्यूब में, इसीलिए. सो 353.6 इंटू 10^-10 आएगा सेंटीमीटर में. या फिर अगर हमने इसको शिफ्ट कराया दो डेसिमल से तो यहाँ पे आपको मिलेगा 3.536 into 10^-8 आएगा सेंटीमीटर में. दिस द वैल्यू ऑफ एज लेंथ ऑब्वियसली. चलिए अभी आपको निकालना है आर का वैल्यू. सो यू नो दैट फॉर एफसीसी वी कैन राइट हियर फॉर्मूला. यू नो फॉर्मूला फॉर एफसीसी, ए इज इक्वल टू 2√2R और आर इज इक्वल टू 0.3535A. ये फॉर्मूला आप लोग यहाँ पे यूज कर सकते हो. सो आर इज इक्वल टू 0.3535A का जो वैल्यू यहाँ पे है वो क्या दिया है, ये वैल्यू हम लोग इधर लेंगे वो रहेगा पिकोमीटर में ही 353.6 पिकोमीटर. चलिए इसका लॉग लेते हैं. लॉग ऑफ 0.3535 प्लस लॉग ऑफ 353.6 क्या आएगा यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक, इट विल बी इक्वल टू बार 1. आपको देखने का है 35 का 35 में क्या आता है लॉग. मेक श्योर आप लोग लॉग देख रहे हो, ठीक है. 35 का आपको देखने का है 3 में, तो उसका वैल्यू आता है 5478. और यहाँ पे जो मीन डिफरेंस है 5 का वो आ रहा है 6. So 5478 plus 6 is equal to 5484. 5484 plus
यस, यहाँ पे है तीन डिजिट्स कैरेक्टरिस्टिक आएगा, 235 का 3 में तो वैल्यू वही आएगा, क्या है वैल्यू 35 का 3 में 54780 ही आएगा, लेकिन डिफरेंस यहाँ पे है 6 का जो कि है 7, सो 54 5485 इधर का वैल्यू आता है, 5 + 4 = 9 8 + 8 = 16 4 + 1 = 5 + 4 = 9 5 + 5 = 10 सो 3 - 1 = 2 ये इसका आप लोग देखोगे क्या आता है एंटीलॉग। और मेरे ख्याल से एंटीलॉग यहाँ पे जो आएगा 0.9 का 6 में 1247 आ रहा है और 9 का डिफरेंस है 3 का, सो 1247 + 3 = 1250 सो 1250 विल बी देयर, सो 1.250 इनटू 10 इज 22 बिकॉज 2 इज कैरेक्टरिस्टिक ईयर, या फिर सीधा आप इसको 125 पिकोमीटर है ना, क्योंकि हमने यहाँ पे निकाला है आर का वैल्यू, ये इधर हमें मिल गया। चलिए एक वैल्यू तो हमें यहाँ पे मिल गया आर का, अभी हम लोग फाइंड करेंगे नंबर ऑफ यूनिट सेल्स इन वी आई मीन 1 cm³ ऑफ मेटालिक क्रिस्टल, सो नंबर ऑफ यूनिट सेल्स इन 1 cm³ ऑफ मेटालिक क्रिस्टल इज इक्वल टू वी अपॉन ए क्यूब, सो वी का जो वैल्यू यहां पे है वो है 1 cm³, क्या है ए का वैल्यू यहां पे दिया हुआ, देखिए यहां पे हमको ये जो वैल्यू लेना पड़ेगा ऑब्वियसली दिस वैल्यू यू विल टेक दैट इज नथिंग बट इन अ सेंटीमीटर 3.536 × 10⁻¹⁸, इसका आप लोग करोगे क्यूब, याद रखिएगा ये है इन द सेंटीमीटर, क्या आएगा फिर नीचे ऊपर 1 cm³ नीचे आएगा 3.536 का क्यूब इंटू 10⁻²⁴ सेंटीमीटर क्यूब, ये हो जाएगा यहाँ पे कट, ठीक है ना, तो 1/3.536 इसका करेंगे क्यूब, 10⁻²⁴ जो है इसको अगर हम ऊपर लेकर आते हैं तो बनेगा वो 10⁻²⁴ की माइनस का यहाँ पे हो जाएगा प्लस। अभी आपको पता होंगे रूल्स ऑफ द लॉगरिथम, अगर हम लोग यहाँ पे फाइंड करते हैं लॉग यू नो लॉग ऑफ एम रेस टू एक्स तो इसका वैल्यू आता है एक्स लॉग एम, सो उसी हिसाब से अगर हमने इसका लॉग लिया तो आपको मिलना चाहिए 3.536 मिलेगा आपको, राइट, इसके लिए मैं बोल रहा हूं आपको एट द डिनोमिनेटर ओनली, सो 3 log क्या आता है, देखिए मेरे ख्याल से ये वैल्यू तो हमने कहां पे फाइंड किया है, देखिए कहां पे इधर है ये वैल्यू 3536 का, सिर्फ यहां पे डिफरेंस है इन द कैरेक्टरिस्टिक पार्ट, मैट्रिक्स साइज द सेम, सो यहां पे अगर आप देखते हो लॉग तो आपको वैल्यू मिलेगा 0. इसका लॉग क्या आया था हमारे लिए, यस ये आया था 54 85। चलिए इसे हम लोग करेंगे मल्टीप्लाई, 3 5s are 15, 1 carry, 3 8s are 24 + 1 = 25, 2 carry, 3 4s are 12 + 2 = 14, 3 5s are 15 + 1 = 16, 3 0 0 1 as it is, इसका आप लोग देखोगे क्या आता है एंटीलॉग। एंटीलॉग देखने के लिए आपको 0.64 का देखना पड़ेगा 5 5 में क्या आता है एंटीलॉग, 0.64 का 5 में आ रहा है वैल्यू 4416 और मीन डिफरेंस 5 का तो 4421 आ रहा है वैल्यू मेरा, 4421 कैरेक्टरिस्टिक 1 है इसलिए 44 पॉइंट आएगा 21। चलिए लेकिन ये तो मैंने सिर्फ अभी तक इसका छोटा सा पार्ट ही सॉल्व किया है, अभी ये जो है इसे हम लोग कंटिन्यू करेंगे, तो क्या है ये वैल्यू यहाँ पे 1 × 10⁻²⁴ नीचे का वैल्यू फिर क्या आया हमारा, ये आता है 44.21 जो कि है इसका क्यूब, ये हमने साइड में इसको फाइंड करके रखा है। अभी देखिए ये जो हम लोगों ने यहाँ पे किया है इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं बाय द टू मेथड्स, बाय यूजिंग द लॉग मतलब लॉगरिथम और बाय यूजिंग द रेसिप्रोकल आल्सो,
तो उसके लिए मैं काम करता हूं 1/4.421। मैंने डेसिमल को यहां पे शिफ्ट किया है क्योंकि रेसिपी को अगर देखना है तो आपको ऐसा ही फॉर्म होना चाहिए डिजिट्स का। तो इधर मैं करता हूं मल्टीप्लाई बाय 10^1 क्योंकि मैंने यहां पे एक डेसिमल को शिफ्ट कराया है। ऊपर का जो है 10^24 इसे मैं कुछ भी नहीं करता हूं, ठीक है। सो ये फिर क्या हो जाएगा, 10^1 जो है ये ऊपर क्या हो जाएगा, 10^-1 हो जाएगा। सो अभी आपको देखने का है इसका रेसिप्रोकल, तो आपके लॉगरिथम बुक में दिया है रेसिप्रोकल भी। तो 4.4 का आपको फाइंड करना है 2 में क्या आता है वैल्यू, और मेरे ख्याल से वैल्यू आता है 2262। मीन डिफरेंस है 1 का जो आपको करना होता है सब्सट्रैक्ट। सो 2262 माइनस 1 इज 2261। सो 2261 ऑब्वियसली 0.2261 यहाँ पे आएगा, ठीक है ना, क्योंकि 1/4 है ना, इसलिए तो यहाँ पे 0 पहले मिलेगा आप लोगों को। सो 10^24 और ये है 10^-1। चलिए फिर 0.2261 इंटू 10^23, और अगर हमने यहाँ पे डेसिमल को शिफ्ट कराया तो आपको मिलेगा 2.261 इंटू 10^23। सो सॉरी यहाँ पे 22 आएगा क्योंकि हमने अभी डेसिमल को शिफ्ट कराया है इसीलिए। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ नंबर ऑफ यूनिट सेल्स इन 1 cm³ ऑफ मेटालिक क्रिस्टल। सो दिस इज द आंसर, आई थिंक इट्स द राइट आंसर। ओके, सो प्लीज नोट डाउन दिस थिंग्स प्रॉपरली इन योर नोटबुक। तो मेरे ख्याल से आज के लिए इतना लेक्चर हमारे लिए काफी हो जाएगा। बाकी का जो रिमेनिंग पार्ट है न्यूमेरिकल का, ये हम लोग लेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ओके, सो सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर। बाय।